জঙ্গি হামলার ঘটনার পর অপারেশন সিন্ধু লঞ্চ করে ভারতীয় সেনাবাহিনী পাকিস্তানি সেনার হেডকোয়ার্টার রাওয়ালপিন্ডি অবধি ভারতীয় সেনা গর্জন শোনা গিয়েছে বললেন দেশের প্রতিরক্ষামন্ত্রী রাজনাথ সিং ভারত পাকিস্তানের মধ্যে যুদ্ধ পরিস্থিতি এর মধ্যে রবিবার উত্তরপ্রদেশের লখনউএর ব্রাহ্ম স্ক্রুজ মিসাইলের প্রোডাক্ট ইউনিটের উদ্বোধন করেন রাজনাথ রাজনাথ জানান ভারত বিরোধী জঙ্গি সংগঠনগুলি বহু পরিবারের সিঁদুর মুছে দিয়েছে সব ভারত বিরোধীদের ক্ষতিগ্রস্ত পরিবারগুলিকে ন্যায় দিতেই ভারতীয় সেনা অপারেশন সিন্ধুর লঞ্চ করেছে রাজনাথ বলেন সারা দেশ আজ ভারতীয় সেনাকে অভিনন্দন জানাচ্ছে অপারেশন সিন্ধু শুধু সামরিক কর্মকাণ্ডই নয় ভারতের রাজনৈতিক সামাজিক সামরিক শক্তির প্রতীক আমাদের অভিযান সন্ত্রাসবাদের বিরুদ্ধে ভারত কখনোই আম পাকিস্তানিদের নিশানা করেনি কিন্তু পাকিস্তান ভারতের নাগরিক এলাকার পাশাপাশি মন্দির গুরুদ্বার গির্জায় হামলা চালানোর চেষ্টা করেছে তবে ভারতীয় সেনা পরাক্রমের সঙ্গে তা প্রতিহত করেছে এর পাশাপাশি তিনি আরো বলেন ভারতের জঙ্গি কার্যকলাপ ঘটলে বা ঘটালে তার ফল কি হয় উড়ির ঘটনার পরই সারা বিশ্ব দেখেছে পাকিস্তানে ঢুকে সার্জিক্যাল স্ট্রাইক করেছিল ভারতীয় সেনা पहलगाम की घटना के परो विश्व विदेश विभाग संत्रोषवादी के विरुद्ध उनके जीरो टॉलरेंस नीति की কথাও बोलें देनी मैं कहना चाहता हूं जिन भारत विरोधी और आतंकी संगठनों चंगत, ने भारत माता के मस्तक पर हमला करके कई परिवारों के सिंदूर मिटाए थे उन्हें भारतीय सेना ने ऑपरेशन सिंदूर के माध्यम से इंसाफ दिलाने का काम किया है और इसके लिए आज सारा देश भारतीय सेनाओं का अभिनंदन कर रहा है ऑपरेशन सिंदूर सिर्फ एक सैन्य कार्रवाई भर नहीं है बल्कि भारत की राजनैतिक सामाजिक और सामरिक इच्छा शक्ति का प्रतीक है यह ऑपरेशन आतंकवाद के खिलाफ भारत की दृढ़ इच्छा शक्ति का और सैन्य शक्ति की क्षमता और संकल्प शक्ति का भी प्रदर्शन है हमने दिखाया है भारत आतंकवाद के खिलाफ जब भी कोई कार्रवाई करेगा तो आतंकवादियों और उनके आकाओं के लिए सरहद पार की जमीन भी सुरक्षित नहीं रहेगी भारतीय सेनाओं ने ऑपरेशन सिंदूर को पाकिस्तान में मौजूद आतंकी ढांचा ढहाने के उद्देश्य से लॉन्च किया था हमने उनके आम नागरिकों को कभी निशाना नहीं बनाया था मगर पाकिस्तान ने न केवल भारत के नागरिक इलाकों को निशाना बनाया तो मंदिर गुरुद्वारा घर पर कोई हमले करने का प्रयास किया भारतीय सेना ने शौर्य और पराक्रम के साथ साथ संयम का भी परिचय देते हुए पाकिस्तान के अन्य ठिकानों पर भी प्रहार करके करारा जवाब दिया है हमने केवल सीमा से सटे चैन ठिकानों पर ही नहीं कार्रवाई की बल्कि भारत की सेनाओं की धमक उस रावल पिंडी तक सुनी गई जहां पाकिस्तानी फौज का हेडक्वार्टर मौजूद है मित्रों भारत में आतंकवादी घटनाएं करने और कराने का क्या अंजाम होता है यह पूरे विश्व ने उरी की घटना के बाद देखा जब हमारी सेना ने पाकिस्तान में घुसकर सर्जिकल स्ट्राइक की पुलवामा के बाद देखा जब बालाकोट पर एयर स्ट्राइक की गई और पहलगाम की घटना के बाद दुनिया देख रही है कि जब भारत ने पाकिस्तान के भीतर घुसकर मल्टीपुल स्ट्राइक्स की आतंकवाद के खिलाफ जीरो टॉलरेंस की नीच पर चलते हुए हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्पष्ट कर दिया है यह नया भारत है जो आतंक के खिलाफ सरहद के इस पार और उस पार दोनों तरफ प्रभावी कार्रवाई करेगा यह हमारे प्रधानमंत्री जी ने स्पष्ट रूप से यह संदेश दे दिया ब्यूरो रिपोर्ट एनडी बांग्ला न्यूज सबर खोवो आगे सब खबर सठीक खबर पे फेसबुक पेज टी फॉलो करो चैनल टी कर আর শেয়ার করতে ভুলবেন না